हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल द इन्फिनिटी हैकर। तो आज हम करेंगे एक्सपेरिमेंट नहीं करेंगे। आज हम एक बम फोड़ेंगे। वो है Oh my God, we're back again. आज हम देखेंगे कितना धमाका कर सकते हैं। वैसे इसका नाम तो डोरेमोन है, पर मुझे लगता नहीं कि धमाका कर पाएगा ज़्यादा बड़ा। चलिए अपना सेट तैयार कर दिया। इसके अंदर हमें 2 ईंटों के बीच में वो बम लगा दिया और देखेंगे वो बम कितना धमाका कर सकता है। चलो करते हैं सर। ये बम बहुत ही धमाकेदार था। जिस तरह से आप देख सकते हैं कि डोरेमोन की बॉडी तो नहीं बनी और मुझे लगता नहीं कि वो बची हुई होगी। हाँ तो गाइस, इस तरह के धमाकों देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें।